दोस्तों मैं अभी आया था अपने स्कूटर को लेके बाहर घूमने के लिए। तो मेरी जो स्कूटर है इस पे अचानक से गाड़ी रुकने के बाद जो है इसमें कुछ इंडिकेशन क्या बोलते हैं वो दिखाई दे रहे हैं। ये देखो, ये बैटरी का है कुछ, और ये येलो वाली लाइट जो है अचानक से दिख रही है। अभी बज चुके हैं गाइस, रात के 9 बज चुके हैं और इतनी रात में जो ये गाड़ी है अचानक से बंद पड़ गई है। मैं इसको अभी 10 किलोमीटर चला के लाया था और अचानक से गाड़ी रुक गई। और रुकने के बाद जो है अभी मैं इसको चालू करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये जो गाड़ी है चालू हो ही नहीं रही है। देखो मैं अभी स्टैंड निकालता हूँ। देखो ये जो स्टैंड है, स्टैंड पूरी तरह से हट चुका है। और हटने के बाद जो देखो यहाँ पे जो डी वाला बटन है वो मैं प्रेस कर रहा हूँ, ड्राइव मोड पे डालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये जो गाड़ी है अभी चल भी नहीं रही। इसको मैंने 2-3 बार जो है चाबी को चालू बंद करके देखा। वो चालू बंद करने के बाद भी जो गाड़ी है अभी शुरू नहीं हो रही है। तो देखो अभी साला रात के 9 बज चुके हैं और इस समय पे मैं अब गाड़ी को क्या करूं। यहाँ पे तो जाना है मेरे को 1 किलोमीटर घर वापस जाना है, तो लेकिन जो है गाड़ी अभी चालू नहीं हो रही है। तो गाइस कमेंट करके बताओ कि अभी इसके साथ क्या करना चाहिए। इसकी अभी जो मैंने है आगे वाली जो बैटरी है वो बैटरी चेंज करवा दी थी और नई बैटरी डाली थी। तो नई बैटरी डालने के बाद जो है अभी गाड़ी ने तो कुछ प्रॉब्लम नहीं दिया था, लेकिन आज पता नहीं अचानक से ये जो प्रॉब्लम है गाड़ी शो कर रहा है। बताओ यार, ईवी लेने के बाद आदमी क्या करे। तो अभी मुझे लग रहा है कि गाइज़ ये जो स्कूटर है इसको बेच देना ही सही रहेगा। लेकिन बेचने के बाद पता नहीं कि इस गाड़ी की कीमत कितनी आएगी। अभी इसकी जो है EMI भी बाकी है और ये अभी नखरे करना शुरू कर रही है। तो एक बार फिर से कोशिश करते हैं गाइस। देखो हट गए, चालू हो जा। चलो हो गई। पता नहीं ये चालू ही नहीं हो रही थी, अभी फ़िलहाल चालू हो चुकी है। अब जाऊंगा मैं घर। तो ऐसी कभी भी आपके साथ प्रॉब्लम आए तो गाइस इसकी जो चाबी है, चाबी को 2-3 बार चालू बंद करके ज़रूर देखना। मेरे साथ जो है ये पहली बार हो चुका है। तो अभी जो गाड़ी को हो चुके हैं 2 साल और अभी मैं इस गाड़ी को बेच दूंगा और बेचने के बाद आपको बताऊंगा कि ईवी लेने के बाद कितने रुपए मिल सकते हैं आपको और आप कितने रुपए बचा सकते हैं। तो देख रहे हो गाइस, तो ये है इसका अपर ये देखो, इसका है अपर और ये है इसका डिपर। तो दोनों में कुछ आपको फ़र्क दिख रहा है। तो मुझे तो लग रहा है कि गाइस इसका जो लाइट है पहले जो जितना तेज़ था उतना अभी जो है अभी गिर नहीं रहा लाइट, देख पा रहे हैं। ये कुछ ही जगह पे पड़ता है और इसकी जो ब्राइटनेस है वो पूरी तरह से कम लग रही है मेरे को। तो जो इसकी जो बैटरी चेंज करवाई थी उसकी वजह से है या इसकी जो LED लाइट है राउंड वाली उसमें दिक्कत है। देख पा रहे हैं आप। तो इसका जो लाइट है कुछ इस तरह अभी चल रहा है। तो क्या आपके भी गाड़ी में मतलब गाड़ी का जो लाइट है कुछ इस तरह ही हो चुका है यानी कमज़ोर हो चुका है? तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।